हेलो दोस्तों, ये आपका मैं फ्लैट दिखा रहा हूँ। इसका पूरा प्लम्बिंग का काम, ये मकान का काम कर रहा हूँ हम लोग। तो इसका पूरा वीडियो आपको दिखा रहा हूँ अच्छी तरह से। ये मास्टर बाथरूम दिखा रहा हूँ। तो इसमें हमारा काम तो हो गया है, प्लम्बिंग का पूरा काम हो गया, टेस्टिंग हो गया। तो अभी ये लाइन सब का दिखा रहा हूँ सिस्टम। इधर डाइवर्टर आया हुआ है उस साइड पे, इधर बेसिन आया हुआ है, इधर अपना WC है, यहाँ अपना फॉल सीलिंग से लाइन ही है। और सबसे बेनिफिट है अपना जो है, यहाँ पे हम लोग ने पार्टी ने बोला कि मेन वॉल मुझे नीचे चाहिए। तो मेन वॉल देखे हम लोग ने सीलिंग पे रखने वाले थे, नहीं पार्टी बोला कि नहीं मुझे ये चाहिए। तो ये सब हम लोग मेन वॉल दिए। इधर ये 3 मेन वॉल है, तो यहाँ से इजी ऑपरेट कर सके। अपना शावर एरिया का बिल्कुल पीछे का एरिया है कि इस जगह पे दिया हुआ है सब मेन वॉल। ये तीनों का मेन वॉल इधर ही है। 3 बाथरूम का, गर्म पानी का है, ठंडा पानी का है। और दूसरी बात, एक नल। आप लोग सोचते होंगे कि भाई 3 नल किस मेन वॉल 3 नल क्यों आता है, एक गर्म पानी में आता है, एक ठंडा पानी में आता है। तो हमारा में सिस्टम ऐसा है, अलग ही टाइप का काम हमारा है कि WC एरिया में नॉर्मल पानी आता है, और अपना शावर एरिया में प्रेशर पंप, बेसिन एरिया में प्रेशर पंप। ये 2 आएगा बेसिन का और शावर एरिया का। और वो वाला जो है WC का, ये वाला जो नल है अपना, ये WC के लगने वाला है। तो ऐसा सिस्टम बनाए हैं हम लोग। तो हर एक चीज़ पे सिस्टम का काम का तरीका कुछ अलग ही है। हर साइड पे हमारा कुछ अलग नया होता है। तो मैं दूसरा एक बाथरूम दिखाता हूँ। ये मास्टर बाथरूम हुआ अपना ग्राउंड फ्लोर पे। ये अपना दूसरा ग्राउंड फ्लोर दूसरा बाथरूम आया। ये अपना गैस रूम है। तो इसमें भी सिस्टम ऐसा ही है कि इधर WC एरिया आया है, इधर बेसिन एरिया आया हुआ है, इधर शावर एरिया है। तो उसमें क्या है कि जो सिस्टम लोग, इसमें भी देखो ऐसा ही फॉल सीलिंग से लाइन आया हुआ ही है इस जगह पे। और DNH की लाइन PCC के अंदर से है, ज़मीन से है। देखो इधर भी वैसे ही है मेन वॉल अपना। यहाँ पे भी ऐसा सब सेम मेन वॉल दिया हुआ है। देखो 3 मेन वॉल दिया हुआ है। तीनों का सिस्टम ऐसा ही है। शावर एरिया, WC एरिया, बेसिन एरिया, ये तीनों का अलग है। WC एरिया में नॉर्मल प्रेशर का ही पानी रहेगा। हमारा सिस्टम ऐसा बनाया हुआ है कि कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से ही बंद करो। और नॉर्मल पानी ज़्यादातर WC लीकेज होता है हेल्पोसेट प्रेशर पंप से लाइन से। उसके लिए हम लोग नॉर्मल पानी दे रहे हैं कि बाथरूम सब पे, टॉयलेट एरिया पे कभी भी लीकेज का चांस नहीं होगा और लंबा टाइम तक सही रहेगा। देखो ये पूरा बना रहा है। ये हम लोग बाहर जाएंगे, कॉमन बाथरूम दिखाता हूँ आपको। एक कॉमन बाथरूम दिखाएंगे क्या कि अभी ये टाइल्स वाला का काम चल रहा है। इधर WC आने वाला है, इंग्लिश आने वाला है, और अपना इधर बेसिन आने वाला है। इधर का सिस्टम देखो ऐसा है। यहाँ पे 2 वाल दिए, WC का और अपना बेसिन एरिया का। तो यहाँ पे ज़्यादा हाई फाई काम नहीं किए हैं, नॉर्मल पर काम ही किया हुआ है। तो सब काम हो चुका है हमारा, प्लम्बिंग का पूरा ख़त्म हो गया। अभी टाइल्स वाले का ही काम चाहिए। उधर एंट्री दिए हुए, पूरा पानी का नल उधर ही है, निशान कोना में चाहिए। ये मकान पे सभी सिस्टम हमारा जो आउटलेट होएगा बाथरूम का, वो निशान कोना होना चाहिए। यहाँ पे ऐसे ही है, हर बाथरूम पे निशान कोना बहुत इनका शुभ मानते हैं ये पार्टी का। तो मैं दूसरा बाथरूम दिखाता हूँ। ये टाइल्स वाले लोग काम करते हैं इधर। मैं दूसरा बाथरूम दिखाता हूँ ऊपर जाके। प्लम्बिंग का काम पूरा हो चुका है। अभी WC लगाना, टैंक लगाना बाकी है वो जगह पे। नीचे पहले इन लोग बोला वाटर बुक करो, उसके बाद में टैंक का काम करेंगे। उसके लिए अभी टैंक का काम बाकी था। अभी वाटर बुक हो गया तो टैंक का काम चालू करेंगे। और इसमें क्या हुआ है, टैंक की वजह से काम अटका हुआ था। इधर बेसिन आने वाला है। ये अपना लाइट वाले का पाइप भी ऐसा है, इधर बेसिन है। और इधर देखो, आप सोचेंगे कि दीवार से पाइप क्यों बाहर है भाई। तो इसमें क्या कि इधर अपना पत्थर आने वाला है पूरा बाहर। इसमें कुछ लाइट का सिस्टम ऐसा कुछ है, तो उसकी वजह से दीवार से बाहर रखे हम लोग 3 इंच ये डाइवर्टर एरिया। और इसमें भी देखो हर बाथरूम के अंदर
सेफ्टी वाल रखे हैं, देखो ये 3 रखे हैं ना अपना मेन वाल, हर बाथरूम के अंदर है। तो आपको जो है कि ऊपर जाने की ज़रूरत नहीं है और यहाँ से ऑपरेट कर सके, इनको आसानी से ईजी से चाहिए ऑपरेटर। पार्टी पहले से बोला कि मैं बोला कि ऊपर रखो, नहीं बोला कि नीचे ही रखो, मुझे ईजी चाहिए कि मुझे कुछ अपना टेबल वेबल लेके काम करना नहीं है, मुझे आसानी से काम कर सकते हैं। टेबल सेट के दिए गैस और अपना यहाँ पे जो वाटर बुक किया है, पूरा वाटर बुक का ढाल अपना ये लीकेज पाइप है, ये लीकेज पाइप पे हम लोग दिए हैं। पूरा पानी इधर ही आएगा, पूरा वाटर बुक का जो पानी आएगा इधर ही आएगा, ये लीकेज पाइप के अंदर ही आएगा, यहाँ से पानी जाएगा। तो काफ़ी बड़ा बाथरूम है, आप देख सकते होंगे काफ़ी बड़ा बाथरूम है। 12 फीट लंबाई है बाथरूम की और 5 फीट चौड़ाई है, तो काफ़ी बड़ा बाथरूम है। तो इसका काम अभी आप देख सकते हो। तभी दूसरा नेक्स्ट बाथरूम दिखाता हूँ अभी आपको। नेक्स्ट बाथरूम मैं दिखा रहा हूँ कि इस पर अभी काम बाकी है हमारा वाटर बुक का। तो आप सोचेंगे कि एंटी ये बीच में क्यों एंटी रखे हैं, तो इसका कुछ लॉजिक तो होना चाहिए कि भाई एंटी क्यों दिए हैं। सब लोग का जहन में वही चलता हुआ कि भाई एंटिक बीच में क्यों आता है, कि बाथरूम चारों बाजू में बाथरूम है, बीच में एंटिक है। तो ये है इसके लिए कि यहाँ पे अपना पार्टीशन आने वाला है, जो शावर एरिया है इधर अपना स्टीम लगेगा इसके नीचे। तो यहाँ पे पाली बनने वाली है, पाली के नीचे अपना स्टीम रहेगा। तो ये पूरा गिलास से पैक होएगा। तो गिलास से पैक होने के बाद में इनको अपना वास्तव का सबसे निशान कोना वो होता है, जितना एरिया पूरा पैक रहेगा उसका निशान कोना होता है ये जगह। तो उसकी वजह से एंट्री हम लोग ये जगह पे दिए हैं, ये निशान कोना। यहाँ पे एक जो रूम बनेगा उसका निशान कोना होता है ये जगह, तो उसके लिए ये एंट्री यहाँ पे दे रहे हैं हम लोग। वो आ गया WC एरिया। इधर आने वाला है बाथटब। ये जो जगह देख रहे हैं वहाँ पे जो पाइप छोड़ा हुआ है ऑलरेडी, इधर आएगा पूरा बाथटब। ये बाथटब एरिया है। और बाथटब एरिया के बाद में आएगा इधर बाजू में अपना बेसिन एरिया। ये देखो इधर बेसिन एरिया आएगा। इधर अपना मेन वाल भी आपको दिखा रहा हूँ, देखो अभी इधर भी मेन वाल दिया हुआ ही है। लाइन अपना सीलिंग से सब लाइन आया हुआ है, अभी देख सकते हो। देखो ये लाइन सब अपना 4 सीलिंग के अंदर से आया हुआ है। तो गैस यहाँ पे ही अपना मेन वाल इधर दिया है कि भाई ऑपरेटिंग ईजी आसानी से हो सकते। हर बाथरूम के अंदर टॉयलेट का लाइन अलग रखा हूँ, WC का लाइन सॉरी अपना बाथरूम का लाइन और गर्म पानी का लाइन दोनों प्रेशर पंप पे आएगा। WC का नॉर्मल प्रेशर से आएगा। वो हिसाब से हम लोग ने काम किए हैं कि ज़्यादातर अपना हेल्प हो से ज़्यादा लंबा टाइम तक प्रेशर से बिगड़ते हैं, और देखा है हम लोग काफ़ी जगह पे। तो उसके अलावा हम लोग इस सिस्टम से अभी हम लोग काम कर रहे हैं। अभी हमारा काम तो हो चुका है, अपना पाइपलाइन का पूरा टेस्टिंग हो चुका है, डाइवर्टर लग गया है, ये शावर एरिया इधर आने वाला है। अभी गैस इसका काम बाकी है। अभी दूसरा मैं नेक्स्ट बाथरूम दिखाता हूँ। ये भी बच्चे का बाथरूम है। अभी दूसरा बाथरूम मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ये अपना दूसरा एक बाथरूम आया, ये भी अपना गेस्ट रूम जैसा है। इसका भी हमारा काम हो चुका है प्लम्बिंग का। वाटर बुक हो चुका है, कल वाटर बुक किया। देखो पूरा इसका ढाल जो है अपना वाटर बुक, देखो कितना स्मूथ वाटर बुक किए हैं, बिल्कुल भी कहीं भी अपने देखे नहीं हो कि कितना क्लियर वाटर बुक किए हैं, पूरा परिष्कार, कहीं भी दाना दाना जैसा नहीं दिखता है। कि काम का तरीका हमारा पूरा कुछ अलग ही होता है। ऐसा काम हम लोग पूरा परफेक्ट सही तरीके से लाइन लेवल से काम करते हैं। देखो देख रहे हैं अभी वाटर बुक का, ये हमारा इधर अपना शावर एरिया आ गया, उसका पीछे एंट्री दिया हुआ, उधर ही अपना लीकेज पाइप, उधर ही लीकेज पाइप पूरा वहाँ पे रखते हैं। इधर बेसिन एरिया आया। आप सोचेंगे कि भाई ये बेसिन एरिया पत्थर पाइप के बाहर है, तो ये मेन कॉलम आया है। यहाँ पे आर्किटेक्ट ने कुछ डिजाइन करने वाले हैं, उतना एरिया बेसिन का नीचे, उसकी वजह से वो पाइप बाहर आया है। और अपना इधर अपना WC आने वाला है, तो दीवार होएगा, 5 का पार्टीशन है, तो उसकी वजह से वो दीवार करने का ही है। वो गलती से जरी लग गया था, तो फिर मैंने काम रुकवा दिया। तो यहाँ पे दीवार ही है। और जैसे ये देखो अपना ये मेन वाल, हर बाथरूम के अंदर मेन वाल दिया हुआ ही है, जाने की ज़रूरत नहीं है। एक बाथरूम का हेल्प सेट का नल तो हेल्प सेट ही बन रहेगा। शावर एरिया बेसिन एरिया का पानी चालू का चालू रहेगा। अगर गलती से गर्म पानी बिगड़ा हुआ तो ठंडा पानी यूज कर सकते हो। देखो ये इधर ही हमारा फोर सीलिंग से लाइन आया हुआ ही है, ऐसा लाइन गया हुआ है।
ये फोर सीलिंग से लाइन लिया, सब पूरा फोर सीलिंग के अंदर से लाइन रखा हो। हमारा फोर सीलिंग से ज़्यादातर लाइन रहता है, नीचे से लाइन लेते नहीं है, सब फोर सीलिंग के अंदर से रहता है। अभी आपको मैंने दूसरा एक बाथरूम देखा था जो ऊपर होम थिएटर पे टेरेस का बाथरूम है। इधर बेसिन एरिया आया, ये WC एरिया आया, फिर इधर अपना शावर एरिया आया, इधर मेन वाल दिया हुआ है। ये हमारा पूरा काम है। छोटा सा एक बाथरूम दिया है यहाँ पे, इस जगह पे। हमारा चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर भी करो, तो आगे चल के नए नए सब वीडियो देखेंगे। ये बंगला का काम पूरा आपको मैं दिखा रहा हूँ।